કચ્છ જિલ્લામાં બોગસ તબીબોનો ધંધો ખૂબ મોટા પ્રમાણમાં ફૂલ્યો ફાલ્યો છે, જે કેટીવી ન્યૂઝમાં પ્રસારિત થતા બે બોગસ તબીબોનો પર્દાફાશ કરવામાં આવ્યો હતો, જેના કારણે આગળની કાર્યવાહી બંધ કરવા માટે ગગોદરના બોગસ તબીબ દ્વારા લુખ્ખા તત્વોનો સહારો લઈને આવાસ દબાવવાનો નિષ્ફળ પ્રયત્ન કરવામાં આવ્યો. કચ્છ જિલ્લામાં બોગસ તબીબોનો ધંધો ખૂબ મોટા પ્રમાણમાં ફૂલ્યો છે, ત્યારે કેટીવી ન્યૂઝ ગુજરાતીમાં પ્રસાર થઈ હતું આ બોગસ ન્યૂઝનો ધંધો અને બે બોગસ તબીબોનો પર્દાફાશ પણ કરવામાં આવ્યો હતો, જેના કારણે આગળની કાર્યવાહી બંધ કરવા માટે ગગોદરના બોગસ તબીબ મુન્નાભાઈ, જેમનું નામ અમૃતલાલ પંચાલ છે, તેના દ્વારા લુખ્ખા તત્વોનો સહારો લઈને આ અવાજ દબાવવાનો નિષ્ફળ પ્રયત્ન કરવામાં આવ્યો. એ બોગસ તબીબના ભાણેજ, જે ખુદ એક પ્રસિદ્ધ અખબારમાં રિપોર્ટર છે, પરંતુ વિકૃત માનસિકતા અને કુલક્ષણો ધરાવતા આ લુખ્ખા તત્વોએ રાત્રે દારૂ પીને કેટીવી ન્યૂઝના રિપોર્ટર અને બ્યુરો ચીફ મહેશ પંડ્યાને ખોટા કેસમાં ફસાવી દેશ અને દારૂના નશામાં અપશબ્દો બોલેલા, જેનો જવાબ કડકાઈથી આપતા તે લુખ્ખાનો નશો ઉતરી જાય તેવી ઝાટકણી કાઢતા આ લુખ્ખાઓએ ગગોદરમાં પગ ન મૂકવા અને ભુજ આવીને જોઈ લેવાની ધમકી આપેલ, જેના કારણે બ્યુરો ચીફ મહેશભાઈ ખુદ આ પ્રસિદ્ધ અખબારના તંત્રશ્રીને રૂબરૂમાં મળીને લેટર અને પુરાવા સાથેની સીડી આપેલ. આ બોગસ તબીબ કાંડમાં હજુ વધારે મોટા ભૂકંપ આપશે એવું જણાવતા બ્યુરો ચીફે આજે ભુજની જિલ્લા પંચાયતના મુખ્ય આરોગ્ય અધિકારી શ્રી ડોક્ટર પંકજકુમાર પાંડે અને જિલ્લા રોગચાળા નિયંત્રણ અધિકારી શ્રી ડોક્ટર કુર્મી સાહેબની મુલાકાત લીધી અને જિલ્લા પંચાયતના આરોગ્ય શાખાના ચેરમેન શ્રી અને જિલ્લા પંચાયતના પ્રમુખ શ્રીની મુલાકાત માટે ગયેલ, પરંતુ તે બહાર હોવાથી મળી શક્યા ન હતા. વધુમાં કચ્છ બ્યુરોથી જાણવા મળતી માહિતી મુજબ આ બોગસ તબીબ કાંડમાં રાપરના THOથી શ્રી ડોક્ટર પોલ ઉપર આ બોગસ તબીબ દર મહિને રૂપિયા 10,000ની પ્રસાદી રૂપે આપવામાં આવે છે એ આરોપ વિશે પૂછતા ડોક્ટરની પોલ પણ પોપટવાણી શરૂ થઈ હતી અને ગોળ ગોળ જવાબ આપતા આ ડોક્ટર પોલ રાપર તાલુકા તરફથી દર 3 મહિને આપવામાં આવતા બોગસ તબીબની નીલ રિપોર્ટ ઉપર બોલવાનું ટાળી રહ્યા હતા અને ઉલટું ચોર કોટવાલને દાટે એ હકીકત સર કરતા તેમને કેટીવીના રિપોર્ટરને પહેલા તમે તમારું કામ કરી લો, હું પછી પગલાં લેવા વિચારીશ એવો જવાબ મળ્યો હતો. આમાં બોગસ તબીબ કાંડમાં મોટા માથાઓ અને મોટા અધિકારીઓની સંડોવણી હોય તેવું લાગી રહ્યું છે, કેમ કે અગાઉ આડેસર ના એક બોગસ તબીબ દ્વારા ભચાઉના પ્રાંત અધિકારીશ્રીને પેટ્રોલ પંપમાં ભાગીદાર બતાવીને પોતાની કાળી કમાડીનો રોફ જમાવતા કોશિશ કરી હતી અને સાબિત કરે જ છે કે વર્ષોથી જાહેર જનતાના આરોગ્ય સાથે ચેડા કરતા આ ફરજી મુન્નાભાઈઓ તંત્ર શું કરી લેશે અને મોટા માથાઓની રહેમ નજર હેઠળ હોય તેવું લાગી રહ્યું છે. અને આ બોગસ તબીબ કાંડની વધારે સચોટ અને તટસ્થ તપાસની વિગતો પણ આવનારા દિવસોમાં પ્રસારિત કરવામાં આવશે એવું કચ્છ બ્યુરો ચીફ દ્વારા જણાવ્યું. સર, આપકા નામ ક્યા? મેરા નામ ડોક્ટર અરુણકુમાર કુર્મી હૈ, રોગચાળા કંટ્રોલ અધિકારી, જિલ્લા પંચાયત આરોગ્ય શાખા કચ્છ. સર, પૂરે કચ્છ મેં જો બોગસ ડોક્ટર હૈકે બારે માં પાસ ક્યા જાણકારી? સબસે પહેલે હમ યે બોલેંગે કે બોગસ ડોક્ટર કિસકો કહા જાતા હૈ, બોગસ ડોક્ટર હમ કિસકો બોલતે હૈ, ઇસકા પરિભાષા એ હૈ કે અગર કહીં સે ભી ડિગ્રી ક્યું ના લાયા હો, કહીં સે ભી કોઈ ભી સ્ટેટ સે દૂસરે સ્ટેટ સે ભી સર્ટિફિકેટ પઢ કે આયા હો યુનિવર્સિટી સે યા બોર્ડ સે, લેકિન ગુજરાતમાં પ્રેક્ટિસ કરને કે લીએ સબસે પહેલે રજિસ્ટ્રેશન જરૂરી હો, યા સરકારી કર્મચારી હો યા પ્રાઇવેટ કર્મચારી હો. જૈસે ડોક્ટર બહાર સે આયે હુએ હૈ, વો ડોક્ટર યહાં નોકરી કર રહે હૈ, તો ઇનકા રજિસ્ટ્રેશન જરૂરી હૈ ગુજરાત મેડિકલ કાઉન્સિલ ઓર જો યહાં પર હૈ ઉસકા ભી જરૂરી હૈ, જો બહાર સે આયા હૈ ઉસકા ભી જરૂરી હૈ, સરકારી કર્મચારી કે લીએ, ગવર્નમેન્ટ સર્વેન્ટ કે લીએ, તો પ્રાઇવેટ કે લીએ ભી યહી નિયમ લાગુ પડતા હૈ કે અગર જો યહાં પર સરકારી નોકરી નહીં કરે, પ્રાઇવેટ ક્લિનિક ખોલના ચાહતા હૈ, તો અદર સ્ટેટ કા હો યા ઇસી સ્ટેટ કા હો, ગુજરાત કા હી હો, ઉસકો ગુજરાત મેડિકલ કાઉન્સિલ એક્ટ કે નિયમ કે અધીન ઉસકો પહેલા રજિસ્ટ્રેશન કરના હોગા, ઉસકે બાદ જિલ્લા મેં જાન કરના પડતા હૈ, ઉસકે બાદ વો ક્લિનિક ખોલ સકતા હૈ. વો ઉસકે ક્લિનિક મેં તબીબી કા પ્રકાર ક્યા હૈ? હોમિયોપેથ હૈ,
या आयुर्वेदिक है या एलोपैथिक है, इस तरह का जान करना होता है जिला कक्षा है, और उसके बाद वो क्लिनिक पर तब बैठ सकता है। और बोर्ड, पहले बोर्ड लगाना पड़ता है, बोर्ड लगा करके कि कभी भी का प्रकार और रजिस्ट्रेशन नंबर बताना पड़ता है। अगर ये प्रोसीजर है, इस प्रोसीजर से अगर वो किया है तो वो बोगस नहीं है, जो नहीं किया है जिसका रजिस्ट्रेशन नहीं है वो बोगस है। सर, हमें जानकारी मिली है कि जो बोगस डॉक्टर है अनलीगली, वो किसी और के रजिस्ट्रेशन नंबर पर खुद प्रैक्टिस करते हैं। ऐसे दो डॉक्टर को हमने पकड़ा हुआ है, उसका इंटरव्यू भी लिया हुआ है, हमने टीवी में न्यूज में भी दे दिया है, और वहां से हमको धमकियां मिल रही है और उसका जवाब भी हम दे रहे हैं। तो आपके पास जो पूरे तहसील में, दस से दस तहसील में जो डॉक्टर्स हैं हेल्थ ऑफिसर, उनके रिपोर्ट के आधार पर कितने बोगस डॉक्टर हैं बिना रजिस्ट्रेशन वाले? कुछ दस साल का है, कच्छ जिला में दस साल का है। हम लोग को जो है सो गांधीनगर रिपोर्ट करना होता है, हम दरेक तालुका हेल्थ ऑफिसर को जान करते हैं, फॉर्मेट भेजा हुआ है, फॉर्मेट भेज करके वो प्रत्येक तीन मास में हमको गांधीनगर जान करना पड़ता है, तो उसका रिपोर्ट मंगाते हैं। उसमें 90% ऐसा THO है जिसका बोगस डॉक्टर की माहिती नहीं है। बाकी मेरे विजिट के दरमियान जब हम विजिट में जाते हैं या कहीं का फरियाद आता है तो हम जिला लेवल से हम विजिट में जाते हैं, तो अभी दो महीना के अंदर में मैंने दो जगह विजिट किया, एक प्लासमा में विजिट किया, एक खबरा में विजिट किया। खबरा का जो विजिट किया हुआ है उसका सर्टिफिकेट मैंने ले लिया हूँ, सर्टिफिकेट मैं अहमदाबाद भेज चुका हूँ। और प्लासमा में जो विजिट हमने किया था उसमें सबसे पहली बात क्या है कि गाँव लोग, मैं सभी आपके माध्यम से जनता को जागरूक करना चाहूँगा कि सही है कि चलिए मेरे सरकारी तंत्र में हमारे MBBS डॉक्टर की अभाव है, दूसरे जो है सो विस्तार में नहीं है, दूर दूर विस्तार में नहीं, डॉक्टर का अभाव है। इसका अर्थ ये नहीं होता है कि हम अपने गांव में बिना उगार पगार बिना सर्टिफिकेट वाले डॉक्टर को बैठा के और उससे सारवार लूँ। वो डॉक्टर तो आप लोग को जनता को आँख में धूल झोंक रहा है, लेकिन दरेक जनता की, मैं ये कच्छ की जनता को ये कहना चाहूँगा कि आप ऐसा मत करें। डॉक्टर, सरकारी डॉक्टर, MBBS डॉक्टर, BMS डॉक्टर, BHMS डॉक्टर हमारे गवर्नमेंट में हैं, आयुर्वेदिक डॉक्टर भी हैं, तो कृपया नज़दीक के जो सेंटर में जा कर के, और 69 PSC है कच्छ में, कितना है 69 PSC में ऑलरेडी डॉक्टर है, तो कृपया जाके वहाँ इलाज करवाए, न कि बोगस डॉक्टर को, बिना सर्टिफिकेट वाले डॉक्टर को बैठा के अपने गांव में बैठा के जो है सो उसने जो है सो बोलता है कि ये हमारे गांव का डॉक्टर है। तो भाई पलासवा गांव में एक CSC बना दिया गया, वहाँ एक सरकारी डॉक्टर है, तो फिर बोगस डॉक्टर को रखने की जरूरत क्या? इसके लिए हमने, हमारी टीम गई थी, लेकिन सभी पूरे गांव मिलकर अपोज किया और मुझे वहां से भगा दिया। सर, अभी मैं रापर हम लोग गए थे, तो यहां पे आदेश और गागोदर में हमने दो डॉक्टर को, फर्जी डॉक्टर को पकड़ा है, और वहां रापर में जो हेल्थ ऑफिसर है उनको हमने कॉल किया था, उन्होंने बोला पहले आप अपनी कार्यवाही करो फिर हमारे पास आओ। तो वहाँ के डॉक्टर कौन है और उनके रिपोर्ट क्या है बोगस डॉक्टर के बारे में? उस वहाँ से बोगस डॉक्टर के बारे में, जिस डॉक्टर के बारे में आपने बोल रहे हैं, वहाँ से अभी रापर तालुका से नील रिपोर्ट आया है, दो डॉक्टर का नाम आया है, जो एक रामबाव में है और एक दूसरे गांव का सुबई डॉक्टर का नाम है। बाकी तो कोई मुझे जान तो है ही नहीं, और फिर से मैं दोबारा लिख रहा हूँ, और आपके माध्यम से अगर आप मुझे जान किए हैं तो हमारी टीम जाएगी। आप एक लिखित में जान कर दीजिए कि मैं गया था वहाँ पर, दो बोगस डॉक्टर है, उस लिखित के आधार पर मैं, हमारी टीम जाएगी, हम उसको तपास करेंगे। और सभी जनता से यही आग्रह करूँ कि हमारी टीम को सहयोग करें कि जो बोगस डॉक्टर है जिसके पास नॉलेज नहीं है उसे सर जान मान के किसकी हक माने ये होगा, जान माल की किसे मर जाएगा ये लोग, तो घाटा किसको है, जनता की घाटा है ना। तो इसलिए मैं सभी आपके माध्यम से जनता को, बारंबार मेरे साथ ऐसा होता है जब हमारी टीम जाती है, हम तो अभी तक हमने
चार साल में 14 डॉक्टर पर हमने केस किया हूँ, FIR किया हूँ, जिसमें से कम 10 डॉक्टर 11 डॉक्टर का केस चालू है। अभी तक कोर्ट की से उसका जो है सो डिसीजन नहीं आया। 14 पर केस चालू है। मैंने खुद जा करके अबरासा में 2 केस किया था, वहाँ पर भी जो है सो जामीन पर छूट गया है। और सुनने में आया कि जो है सो कुछ थोड़ा ही दंड के बाद असूल करने के बाद उसको छुट्टा करवा किया गया है। तो इस तरह की प्रक्रिया चल रही है। भले जो भी हो, केस चलता ही रहेगा, छूटता ही रहेगा। जितना बार पकड़ाएगा हम लोग उतना बार केस करेंगे। और केस हम सभी THO को यही बोलते हैं कि आप अपने विजिट के दरमियान जाओ, देखो कि उस विस्तार में कितना बोगस डॉक्टर है, उसका सर्टिफिकेट देखो, रजिस्ट्रेशन जो है कि नहीं है, उसके बाद जो है सो आगे की प्रक्रिया करो। जो कच्छ में से बोगस डॉक्टर पूरा 100% निष्कासित हो जाए, ये हम लोग का उद्देश्य है। और आप लोग को मीडिया वाले से भी मैं ये आग्रह करूँगा कि ये हमको जान करें, हमको लिखित में दे, हमको लिखित में, हमारे डिपार्टमेंट में आके मुझे लिखित में दे, उसके आधार पर मैं जाके वहाँ पर विजिट करूँ। सर, हम लोग गागोदर गए थे, वहाँ पे डॉक्टर पंचाल है जो बोगस डॉक्टर है, किसी और डॉक्टर की रजिस्ट्रेशन पे प्रैक्टिस कर रहा है। उन्होंने खुद बोला, मैं THO पोल को हर महीने 10,000 रुपये देता हूँ, तो उसके बारे में आप डॉक्टर पोल पे क्या एक्शन लेंगे? ठीक है, आपके द्वारा आज पहली बार मुझे खबर पड़ा है। मैं उसका पूछताछ करता हूँ कि आखिर दोनों जगह मुझे जाना होगा, एक कागोदर भी जाना होगा और एक THO को भी पूछना होगा, आखिर हकीकत क्या बात है। और ये अगर ऐसा है तो मैं जांच करूंगा, फिर आपको बताऊंगा। ये तो पहली बार मैंने सुना। सर, हमने डॉक्टर पॉल को भी फोन किया था, उन्होंने तब बताया था आप पहले प्रोसीजर करो अपना, फिर मेरे पास आओ, मतलब उन्होंने छुपाया था। और आपके रिपोर्ट में भी उसने बताया नहीं है गागोदर में कोई फर्जी डॉक्टर है, तो मतलब कहीं पे भी कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, वरना वो रिपोर्ट में बता दे, क्योंकि आदेसर में भी है, गागोदर में भी है, प्लासवा में भी है, हर जगह पे बोगस डॉक्टर, आदोई में भी है 2-3 डॉक्टर, तो उनका रिपोर्ट उन्होंने बनाया नहीं है, तो मतलब कुछ तो गड़बड़ वहाँ पे चल रही है। आदोई तो बचाव तालुका में आता है। हाँ। आदोई बचाव तालुका में, बाकी जिस गाँव का नाम आपने बोला है उसमें मुझे जान नहीं किया गया है। मेरा रिपोर्ट नील है, 2 गांव के सिवा दूसरे का रिपोर्ट था ही नहीं। अगर आप कहते हैं तो फिर से जो है सो हम लोग देख पाएंगे, वहां जाके विजिट करेंगे, क्योंकि मैं तो दूर बैठा हूं, मैं तो भुज में बैठा हूं। अगर मैं जाता हूं, 3-4 दिन पहले मैं ही गया था वहां पर, यहां जान होता है तो मैं जाता हूं। मेरे जिला में जान होंगे तो मेरी टीम जाएगी, मेरे जिला में जान नहीं होंगे तो टीम नहीं जा पाएगी। इसीलिए मैं आपसे आग्रह भी करूंगा कि मुझे जान कीजिए, मेरे साथ में चलिए, मेरे साथ में रहिएगा और हम लोग सब मिल के एक जुम्बेश की तरह काम करेंगे। और कच्छ में से बोगस डॉक्टर को यहाँ से फोन का खाली हो जाए, इस तरह का हम लोग प्रयास करें। दर्शन गौर, KTV न्यूज गुजराती, कच्छ।